कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरी आज वॉशिंग मशीन आई है इसलिए। और आज मैं माहौल भी अच्छा नहीं क्योंकि बारिश हो रही है, आपको पता ही है। और चलो मैं अपनी वॉशिंग मशीन दिखाती हूँ। चलो ये देखिए मेरी वॉशिंग मशीन, आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब। चलो अभी मिलते हैं। अगर आपको मेरी वॉशिंग मशीन अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब। तब तक के लिए बाय बाय।